जो फलियां आती हैं ये आप देख रहे हैं, ये फली है, इसके अंदर बीज होता है, छोटे छोटे मूंग के दाने जैसे इसके अंदर उससे थोड़े से बड़े दाने होते हैं। तो उस बीजों को हम पीस करके प्रयोग कर सकते हैं बच्चों की खांसी के लिए। जिन बच्चों को बहुत खांसी होती है या पेट में बहुत दर्द होता है, छोटे छोटे बच्चों को इसको आप बीज को पीस करके पाउडर करके लगभग 250 मिलीग्राम की मात्रा में आप उसको शहद के साथ चटा सकते हैं। बड़े हैं तो उनको ज़्यादा मात्रा में दे सकते हैं।